अभी प्रोग्राम मैंने कैसे कॉपी कर रहा हूँ। और कॉपी करना सीखो दोस्तों, कैसे किया जाता है। देखो अभी फ़िलहाल देखो, अभी मैंने प्रोग्राम चेक कर रहा हूँ कौन सा बटन हमने प्रेस कर रहा हूँ, ये ध्यान रखने का। उसके बाद कॉपी किया, कॉपी बटन दबाया, उसके बाद आगे मैंने गया। उसके बाद देखो अभी मैं USB में गया, USB का ये प्रोग्राम है। उसके बाद मैं फिर आगे गया, उसके बाद पेस्ट किया। पेस्ट करने के बाद देखो ये जॉब यहाँ पर दिखाता है कॉपी होने के बाद। उसके बाद चाबी के पास गया, फिर देखो S बोला। S होने के बाद देखो अभी कॉपी कैसा होता है ये देखिए। फिर पेस्ट किया मैंने। ये देखो प्रोग्राम हेर रहा हूँ। ये प्रोग्राम हमको हेरने में जैसा भी दूसरा हमको कॉपी करना है, कॉपी करना आपको सीखना पड़ेगा। देखो कॉपी कैसे होता है ये देखिए पहले। देखो ये बटन हमने यहाँ से प्रेस किया हूँ। अभी हमने प्रोग्राम हेर रहा हूँ। देखो प्रोग्राम हेरते हेरते देखो अभी हमको कितना चाहिए वो भी पूरा देखना पड़ेगा। उसके बाद मैंने कॉपी करूँगा। उसके बाद कॉपी करने के लिए मैं आपको दिखाऊँगा कैसे कॉपी होता है।